बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वीवर्स, मैं हूं कैसर ख़ान और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल यूनिवर्सल ऑटो मेंटेनेंस। वीवर्स, ये जो गाड़ी आपको वीडियो में नज़र आ रही है ये होंडा की वीज़ल गाड़ी है, हाइब्रिड। इसके फ्रंट सस्पेंशन में नॉक नॉइस की कंप्लेन है। मैं अभी वीडियो में इसको आपके सामने इसका पूरा सस्पेंशन खोलूँगा और आपको दिखाऊँगा इसमें कहाँ और क्या मसला था। इसलिए व्यूवर्स मेरी वीडियो एंड तक देखें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें ताकि आपको मेरी तमाम नई वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। व्यूवर्स, सबसे पहले इसकी बैटरी के टर्मिनल खोलेंगे। उसके बाद इसकी गाड़ी के अंदर से इसके स्टीयरिंग को लॉक करेंगे। स्टीयरिंग व्हील को बिल्कुल सीधा करके उसको इस लॉक के साथ स्टीयरिंग व्हील को ऐसे लॉक कर देंगे। व्यूवर्स, क्योंकि इसका स्टीयरिंग रैक हम नीचे से खोलेंगे और नीचे से इसका फ्रंट सस्पेंशन, क्रॉस मेंबर, सारी चीज़ें खुलेंगी। अब स्टीयरिंग सीधा करके लॉक करने के बाद ये इसका नीचे आपको सामने एक बोल्ट नज़र आ रहा होगा। ये स्टीयरिंग क्रॉस के साथ लगा हुआ है। अब ये इसको खोलेंगे। व्यूवर्स, ये बोल्ट खोलने के बाद यहाँ से स्टीयरिंग की जो शाफ्ट है इसको ऊपर निकाल लेंगे और स्टीयरिंग का जो रैक है नीचे से वो अलग हो जाएगा। ये इसका बोल्ट खुल चुका है। व्यूवर्स, अब इसके नीचे से ये जो क्रॉस मेंबर है इसका, ये इसके बोल्ट हैं। ये सारे बोल्ट खोल कर ये इसका जो सस्पेंशन का पूरा इसका स्टेबलाइज़र लिंक, टाई रॉड, इसके टाई रॉड लूज़ हैं, स्टेबलाइज़र लिंक की बॉल लूज़ हैं। ये सारी चीज़ें खोलने के लिए इसका मुकम्मल क्रॉस मेंबर नीचे निकालेंगे हम खोल कर इसको। अभी आपके सामने वीडियो में आप देखेंगे। ये नीचे से इसका सस्पेंशन है। व्यूअर्स, सारे बोल्ट खुल चुके हैं। अभी इसको मैं नीचे उतार रहा हूँ। इसके दरमियान में इंजन फाउंडेशन बैक साइड वाला लगा हुआ है। बाकी इसका क्रॉस मेंबर अब पूरा खुल चुका है। स्टीयरिंग रैक समेत ये नीचे आ चुका है। ये इसको बाहर निकाल लिया। अब ये आप देख सकते हैं इसके क्रॉस मेंबर के ऊपर स्टीयरिंग बॉक्स, स्टीयरिंग रैक मुकम्मल असम्बली इसकी लगी हुई है। व्यूअर्स, इसकी स्टीयरिंग असम्बली के अंदर जो बुश लगे हुए हैं वो बहुत ज़्यादा लूज़ हैं। या तो हम इसको रिपेयर करेंगे या फिर इसको रिप्लेस करेंगे, लेकिन रिप्लेस करना बहुत एक्सपेंसिव पड़ेगा। इसलिए इसकी असम्बली को खोल कर इसके अंदर नए बुश डालेंगे और इसको रिपेयर करके दोबारा लगाएंगे। व्यूअर्स, अभी इसकी स्टीयरिंग रैक के अंदर मैंने नए बुश डाल दिए हैं। अभी इसकी जो क्रॉस मेंबर है उस पूरे को धोकर साफ़ किया है और अभी इसकी दोबारा से फिटिंग कर रहा हूँ। व्यूअर्स, ये आप देख सकते हैं इसका लोअर कंट्रोल आर्म भी खोल दिया मैंने। जो बाहर निकाला हुआ है उसके बुश लूज़ थे। ये साइड के रेक एंड इसके लिए लूज़ थे, वो भी रिप्लेस किए हैं। इसके टाई रॉड लूज़ थे, वो भी रिप्लेस किए हैं। अभी इसकी जो स्टेबलाइज़र बार के बुश थे वो भी रिप्लेस किए हैं।
और स्टेबलाइज़र बार लिंकेज जो हैं वो भी चेंज किए हैं। ये सारी चीज़ें इसकी लूज़ होने की वजह से जब गाड़ी रफ़ रोड के ऊपर स्लो में ड्राइव करते हुए फ्रंट सस्पेंशन के अंदर बहुत ज़्यादा नॉकिंग साउंड आ रही थी। व्यूअर्स, इसका सस्पेंशन बहुत ज़्यादा कोई कॉम्प्लिकेटेड नहीं है, बहुत ही इजी सस्पेंशन है। जिस तरह कोरोला GLI XLI का सस्पेंशन क्रॉस मेंबर है, सेम उसी डिज़ाइन का इसके नीचे क्रॉस मेंबर लगा हुआ है, जिसके ऊपर स्टीयरिंग रैक की मुकम्मल असेंबली है और उसके साथ स्टेबलाइज़र बार लगा हुआ है और दोनों साइड पे फ्रंट सस्पेंशन के लोअर कंट्रोल आर्म लगे हुए हैं। लोअर कंट्रोल आर्म के बुश भी टूटे हुए थे, जो इसको मैंने रिप्लेस कर दिया है। ये अभी आपके सामने इनकी दोबारा से मैं फिटिंग कर रहा हूँ। ये इस तरफ से इसके लोअर कंट्रोल आर्म यहाँ पर नीचे इनको मुकम्मल फिटिंग करके इनको गाड़ी के अंदर फिट करेंगे। ये इसके सस्पेंशन के लोअर कंट्रोल आर्म के बोल्ट टाइट हो गए हैं। अब इसको गाड़ी के अंदर फिट करेंगे दोबारा से नीचे से। व्यूअर्स, ये आप देख सकते हैं क्रॉस मेंबर मुकम्मल करने के बाद इसको अभी दोबारा से गाड़ी के अंदर फिट कर रहे हैं। यहाँ नीचे से जैक के ज़रिए इसको जैकअप करके जब ये अपनी जगह पे बराबर आ जाएगा तो इसके ये अब नीचे से इसके बोल्ट लग जाएंगे। ये इसके बॉल जॉइंट ये रियर इंजन फाउंडेशन क्रॉस मेंबर की साइडों वाले बोल्ट लगाने के बाद यह बॉल जॉइंट के बोल्ट हैं। इनको इम्पैक्ट रेंच के साथ टाइट करने के बाद इसको हाथ से भी ज़ोर लगाकर टाइट करते हैं दोनों साइड से।